दोस्तों आईडी को अगर यूज़ करते होंगे और कुछ ये जो कि हाल में ये प्रॉब्लम देखने को मिला है कि आप लोग को फेसबुक के स्टोरी में बहुत सारे बंदों को जो कि फेसबुक के स्टोरी में आवाज़ आप लोग को देखने को नहीं मिल रहा है और ये प्रॉब्लम बहुत सारे बंदों के साथ में हो रहा है। तो ये फिक्स कैसे करना है, ये सही कैसे हुआ, तो ये आज की वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। उससे पहले मुझे आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को एक लाइक कर देना। तो चलिए गाइस, आज का वीडियो हम लोग यहाँ पर शुरू करते हैं। तो इसको सॉल्व कैसे करना है वो मैं आप लोग को पहले बतला देता हूँ। तो यहाँ पर सबसे बीच में से आप लोग को बैक आ जाना है। उसके बाद में यहाँ पर फेसबुक पर क्लिक करके रखना है, टैप करके रखना है 2 सेकेंड तक। उसके बाद में आप लोग को यहाँ पर मैं दिखला देता हूँ। यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा ये वाला, तो आपको उसके अंदर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आने के बाद में कुछ ऐसा इंटरफेस हुआ था, आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है और उसके बाद में यहाँ पर स्टोरेज का ऑप्शन आप लोग को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद में फिर से कुछ ऐसा इंटरफेस होगा, तो आप लोगों को क्लियर कैच आप लोग को कर देना है। तो क्लियर कैच मैं पहले कर देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन। तो फेसबुक को पहले हम क्लियर कैच कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं क्लियर कैच अब हमने कर लिया है। तो कुछ इतना सा कम हो गया इसका स्टोरेज। पहले 2 GB के लगभग में था, लेकिन अब 480 MB बता रहा है। नहीं सॉरी गाइस, यहाँ पर कितना टोटल बता रहा है 1.44 यहाँ पर GB अभी स्टोरेज बता रहा था। अभी हमने क्लियर कैच किया है, यहाँ पर क्लियर डाटा कर दे तो और भी कम हो जाता, लेकिन ठीक है, इतना सा आप लोग का काम हो जाएगा। उसके बाद में आप लोगों को फेसबुक आईडी को अपडेट करना है। तो यहाँ पर से आप लोग आ जाना। तो यहाँ पर आने के बाद में आप लोग सर्च कर लेना फेसबुक। यहाँ पर फेसबुक हम सर्च कर लेते हैं। यहाँ पर आप लोग को फेसबुक आईडी को अपडेट कर लेना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन आया है, तो आप लोग अपडेट कर देना। तो मैं यहाँ पर अपडेट कर देता हूँ, तो आप लोग था देखते रहिए। यहाँ पर अपडेट पे अब हमने लगा दिया इसको। तो फिलहाल ये अब अपडेट होने वाला है, थोड़ा सा और बचा हुआ है। इनकमिंग। तो सॉरी गाइस, अभी थोड़ा सा कॉल आ गया था फ्रेंड का, तो इसलिए अब ये आ गया था। बाय यहाँ पर अपडेट अभी हम कर लिए हैं। इसके बाद में इंस्टॉलिंग होगा, तो उसके बाद में आप लोगों को देख लेना। तो गाइस अभी हमने अपडेट कर दिया है, तो आप लोग ये अपडेट कर देना। और उसके बाद में आप लोग को देखना स्टोरी का ऑप्शन ये। तो इतना सब कुछ करने के बाद में आप लोग का ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और आप लोग को इंस्टाग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पर फॉलो करके कोई भी क्वेश्चन पूछ लेना। तो 24 घंटे के अंदर मैं रिप्लाई दे दूँगा। तो चलिए गाइस, आज के वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं और सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। तो चलिए गाइस, आज के वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। टाटा बाय बाय, टेक केयर।